अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है वीवर? ठीक है। तो आज बम्बे मेल बीचों के साथ हाजिर है। तो ये तकरीबन 1 किलो मिठाई है। तो इंशाल्लाह ताला ये रसगुल्ले हैं जिसको आप चमचम कहते हैं, और ये बर्फ़ी है। तो बर्फ़ी का तो ना ही सुन के बड़े बड़े के मुंह में पानी आ जाए। तो आए चैलेंज शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या बात। कमाल। इन्हीं कदम मिठाई नहीं सिखाती मैं, जिन्हें यूट्यूब ने पाती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कमाल यार। कमाल यार। कमाल है बिल्कुल। कभी नहीं इन्हें मिठाई खाती। आज तो मजा ही आ गया।
मिठाई तो मिठाई है, कमाल। बर्फी का नाम लइए तो मुंह च पानी आ जाता। कमाल है यार, इतनी मिठाई सारी जिंदगी नहीं खाधी। जिन्हें यूट्यूबर ने खुआती। बर्फी का रसगुल्ला ला के खान का क्या ही आपदा ही मजा, कमाल है। बर्फी का तो रसगुल्ले का तो कमाल है। सुभान अल्लाह, क्या ही बात है, मेरे अल्लाह की शान। तो व्यूअर्स, नए आने वाले मेरे व्यूअर्स सब्सक्राइब कर दिया करें, बहुत बहुत मेहरबानी, शेयर कमेंट लाजमी कर दिया करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि इतनी मेहनत के साथ वीडियो बनाते हैं, यकीन करो कि आपको तो खाने के लिए। तो आप भी हमारी हौसला अफजाई कर दिया करें, बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आपके माँ बाप को, आपको तंदरुस्तियाँ ता फरमावे, सेहत ता फरमावे और दुनिया आखिर की भलाइयाँ फरमावे। तो बादशाह लोग जिंदाबाद।